उत्तराखंड में मानसून का कहर जारी है। कहीं बारिश से नदी नाले उफान पर हैं तो कहीं बादल फटने की घटनाओं ने लोगों की मुश्किलें बढ़ा दी हैं। इसी बीच मौसम विभाग ने आज भी बारिश का रेड अलर्ट जारी करते हुए लोगों से बेवजह घरों से बाहर न निकलने की अपील की है। तेज बारिश के कारण चमोली और कमेडा के पास राष्ट्रीय राजमार्ग अवरुद्ध हो गया है। हालात को देखते हुए उत्तराखंड प्रशासन ने श्री बद्रीनाथ धाम और श्री हेमकुंड साहिब की यात्रा पर 14 अगस्त तक अस्थायी रोक लगा दी है। इससे पहले बारिश की वजह से जिला प्रशासन ने केदारनाथ यात्रा को 14 अगस्त तक स्थगित किया था। प्रशासन ने श्रद्धालुओं से अनुरोध किया है कि वे इस अवधि में यात्रा पर न निकले और मौसम सुधरने के बाद ही प्रस्थान करें। स्थानीय प्रशासन हालात पर लगातार नजर रखे हुए है, जबकि आपदा प्रबंधन की टीमें अलर्ट मोड पर तैनात हैं।